गरीब के घर में खाने को रोटी ना हो पर रील बनाने की चुल जरूर होती है। और ऐसे ही एक कपल आज आपको मैं दिखाता हूँ। इतना तो पता है मेरा बादशाह नहीं गुलामी कर सकता। कोई धोखे से ही मार सके, शामी से यार नहीं मर सकता। दीदी अगर आपका बादशाह एक दिन बेलदारी करने नहीं गया तो घर में खाने को दाने नहीं बचेंगे। और जब मैंने इनकी इंस्टा प्रोफाइल देखी तो इन लोगों ने वाटर पार्क जाके एक दिन में पूरी सीरीज ही निकाल डाली। पर ये लड़की और लड़के में इतना डिफरेंस क्यों है? लड़के घर के भवे होते हैं।